यार चलो आज घूमने जाता हूँ। अरे ये क्या है, मैं तो डर ही गया यार। यहाँ पर ये ड्रैगन किसने बना दिया? मुझे तो लगता है ये उस राजू के बच्चे का काम है। यार इस ड्रैगन को देख के तो बच्चे डर जाएंगे, लेकिन चलो कोई बात नहीं, मैं यहाँ से इस ड्रैगन को हटा देता हूँ और उसकी जगह यहाँ पर मिट्टी की मदद से एक मोटरसाइकिल बना देता हूँ, जिसको कि बच्चे देखकर बहुत ही ज्यादा खुश हो जाएंगे। यार दोस्तों, वैसे आपको कौन सी मोटरसाइकिल पसंद है मुझे कमेंट करके बता देना। यार चलो अब इस मोटरसाइकिल का स्ट्रक्चर तो कंप्लीट हो गया। अब इसको यहाँ पे खोद के एक टायर बना देता हूँ और इस लकड़ी को यहाँ पे लगा देता हूँ। यार चलो अब इसको पानी मार के फिनिशिंग कर देता हूँ। दोस्तों आपको ये मोटरसाइकिल कैसी लगी कमेंट में बता देना, और हाँ वीडियो को लाइक भी कर देना।